Hello everyone, welcome back to my another video. Today we are completing गेम का नाम क्या है? स्लाइम कीबोर्ड एस्केप +1 सॉरी वर्ल्ड 1 एंड वर्ल्ड 2। तो सबसे पहले ये बहुत जिसका एक अपडेट आया इसलिए हम इसको कंप्लीट करने वाले हैं। पहली चीज़ तो हम स्पीड सेट कर लेते हैं, तो फिर इतनी ठीक है। आराम से इधर से इधर, इधर से इधर, इधर। ये जितना वो था ना हार्ड, उससे कई गुना ज़्यादा इजी हो चुका है। मैं कुछ नहीं बोल, अरे हाँ बस इधर गो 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 गो। तो बहुत इजी हो चुका है। लेट्स गो। ये तो भी ठीक है। ये फर्स्ट के 4th लेवल चेंज हो चुके हैं बहुत ज़्यादा। तो ये वाला एकदम वो है, बस स्पीड थोड़ी तेज हो गई और मैं तो इससे कहीं गुना तेज हूँ। तो स्पीड इसकी सेट कर देता है 100। को लगता है कि मैं कोई बच गया। जंप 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 जंप। ये थोड़ा हार्ड है पर मैं कर लूँगा। बच गया। मैं जब मगर तो पागल हो गया तो पता नहीं। इधर से जंप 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 एंड जंप फ्रॉम हियर जंप। ओह व्हाट ये मैं हर बार करूँगा। मेरे को नई ट्रिक मिली है, मरने से अच्छी चीज़ है। तो यहाँ से इधर, यहाँ से इधर, यहाँ से इधर जंप जंप, यहाँ से इधर इधर इधर। गैस मिल गया रास्ता। 240 कर देता हूँ इसमें। 240। लेट्स गो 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 जी ओ जी ओ जी ओ जी ओ गो। ये थोड़ा इजी पीजी है, बहुत ज़्यादा इजी पीजी। मर गए, वापस करना पड़ेगा। जो मैं 40 लेवल तक पहुंचा और अभी मैं मर गया। मेरे को वापस पूरा 40 लेवल तक करना पड़ेगा और 240 साइड से मैक्स इस वर्ल्ड के लिए मैक्स है। यस यस यस। एडिटर इसको कट कर देना प्लीज़, क्योंकि जो ये मरता हूँ ना तो मेरा एक डायलॉग होता है कि कट कर देना एडिटर, वो ना फिर कमेंट में स्माइली इमोजी आ जाते हैं लाफिंग वाले। जंप जंप जंप। मैं टेलीपोर्ट नहीं करने वाला क्योंकि इसमें टेलीपोर्ट इक्वल टू अ चीट, जो यूट्यूबर का ट्रेंड है ना, इसलिए। इधर से इधर, फिर जल्दी आ वे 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 वे। वाइट इज अच्छा। चौथी बार ट्राई कर रहा हूँ ये मैं। चौथी बार? यस। बीच बार करेगा ये तो। यस यस यस। जल्दी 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 जल्दी। लेट्स गो। इधर से जल्दी आओ। भागो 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 भागो। बहुत छोटी हो गई ये वाली। ये बेबी
5 टाइम्स कर रहे हैं। आई एम नॉट डूइंग इट 5 टाइम्स। मैं टेलीपोर्ट करने वाला हूँ। नहीं करने वाला, बिल्कुल नहीं करने वाला। जो मैंने कहा था मैं चीटिंग नहीं करता, तो करनी पड़ती है वरना फिर सब कुछ स्टार्टिंग से करना पड़ता है। लेकिन क्या है तेरी बॉल की ऐसी की तैसी, छोटा बॉल है तो भी दिमाग खराब कर रहा है। वो नहीं होता छोटा पैकेट बड़ा धमाका, एकदम वही लग रहा है ये। चलो इस बार पार कर लो। टेलीपोर्ट टू लेवल 10, नॉट डूइंग एनीथिंग। रिवाइव में आप देख लो मैं कैसा मरा, पता नहीं मेरा जंप डबी नहीं कुछ गया। व्हाट अ सेव, व्हाट अ सेव, व्हाट अ सेव, व्हाट अ सेव ब्रो। अभी देखिए कैसे करा मैंने, पता नहीं तो मेरे से होता भी नहीं, मैं मर जाता हूँ ऐसे याद करने के बाद। यहाँ पे ये मर जाए 11 है ना, अरे दिन यहाँ पे मरता है, यहाँ पे मरता है वो, यहाँ पे ये 7 टाइम भी और यहाँ से इधर जंप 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 वीडियो चालू। जंप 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 जंप, जैसा होता है वैसा ही हुआ। जंप कोई वो भी नहीं है यार, जैसे कि वो कीबोर्ड एस्केप में होता है ना 11th स्टेज में, आप सीढ़ी से हम ऊपर डायरेक्ट कर सकते हैं। बस यस हो चुका है, और यहाँ से जंप मारनी है। यहाँ से इधर चलो, हो गया कंप्लीटेड। अब लेवल 12, उसके बाद 13, उसके बाद 14 द मेन लेवल। अगर 15 आ गया तो अच्छी बात है। इधर जाने का शायद, इधर जाने का। मैं कहाँ जा रहा हूँ मेरे को खुद नहीं पता मैं कहाँ जा रहा हूँ। मैं घूम फिर के एक ही वहाँ पर ही आ गया जहाँ पर मैं स्पॉन हुआ था। जंप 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 जंप, फिर जल्दी वेव आएगी ऊपर, आराम से इधर से चलो। let's go we can do this। जंप जंप, मेरे को 15 लग रहा है आ गया, हाँ आ गया। और 15 को भी कंप्लीट करना पड़ेगा। नहीं बहुत हार्ड है ये तो। कितना ही लगता है ना, बहुत हार्ड होता है लास्ट तक पहुंचने का। आज लगता है कि एक ही कंप्लीट होएगा। थोड़ी स्पीड कम करूँ, 200 कर दो चलो। 1 0 क्योंकि मर गया। कौन एज में ही मैं था। हो जाएगा ये तो, 200 भी हो ही जाएगा क्योंकि इसमें, क्योंकि मैक्सिमम 200 होते हैं, मैं 240 में पता नहीं क्यों बैठ के रखा हुआ। तो मैं ये 10वीं 20वीं बार ट्राई होगा, 10वीं या 13वीं बार मैं मरे जा रहा हूँ कब से। मैं इसमें कुछ टीपी या 14 लेवल तो हम टीपी भी नहीं कर सकते। तो इधर से 3 2 1 हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया। यस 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 यस। अरे 15 लेवल नहीं आया, कोई नहीं। गेम्स लेके हम चलते हैं अगले वाले पर। अगर हो सके तो करूँगा, हो तो जाएगा वैसे। जल्दी से आ जा, जल्दी से आ जा। वीडियो चालू। 9 मिनट हो चुका है। हाँ
अरे मर गया मर गया मर गया। ये कैसे मारा मैं, मेरे को भी नहीं पता। चलो मुझे ये गेम का है नहीं। शायद मेरे को लगता है कि मेरे को वीडियो यहाँ पर ही एंड करनी पड़ेगी। मैं टॉप के लिए गुड बाय।